बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं व्यूअर्स? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, मैं हूं अब्दुल गफ़ार और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल टेक इन्फो। सबसे पहले तो मैं स्पेशल थैंक्स अपने व्यूअर्स का करना चाहता हूं जो मेरे चैनल को सपोर्ट कर रहे हैं और ऐसे ही आपकी सपोर्ट की ज़रूरत है। दोस्तों, आज मैं आप लोगों के साथ ये एक रिसीवर आया है मेरे पास, GX 6605 बोर्ड है इसका। 5815M जो है ना, इस पे लिखा हुआ है मॉडल नंबर। ठीक है, ये आप देख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, इस रिसीवर में मसला ये है कि इसकी ऑडियो साउंड नहीं निकल रही है। तो आज मैं आप दोस्तों के साथ शेयर करूंगा कि ऐसी इसमें कौन सी प्रॉब्लम आई है जिसकी वजह से इसका ऑडियो चला गया है। ठीक है, ये वीडियो तो दे रहा है लेकिन इसकी ऑडियो साउंड जो है ना वो नहीं निकल रही है। मैं आप लोगों को चेक करवा देता हूँ कि इसमें क्या मसला है और ये कैसे ठीक होगा। तो व्यूअर्स, मैंने इसका जो है ना रिसीवर का बोर्ड मैंने बाहर निकाल लिया है। ठीक है, ताकि इसका फॉल्ट जो है ना मैं आसानी से ट्रेस कर सकूं। ठीक है, तो अभी आपको मैं दिखाता हूँ, इसकी वीडियो डिस्प्ले आपको चेक करवाता हूँ और नेक्स्ट फिर आगे आपको बताता हूँ कि इसका फॉल्ट जो है ना वो कैसे ट्रेस करना है और कैसे इसका साउंड वापस आएगा वीडियो का। ठीक है, ये मैंने केबल की तार डिश की इसके साथ कनेक्ट कर दी है। अब कोई भी एक चैनल प्ले करते हैं जी यहाँ से। ये देखें, इसकी वीडियो प्रॉपरली जो है ना मेरे पास आ रही है। देखें, आपको नज़र आ रहा होगा। ठीक है, वीडियो इसकी आ रही है। ठीक है, ये पीछे चैनल भी देखें आप चल रहा है। ठीक है, तो अब आपको इसका जो है ना ऑडियो का जो प्रॉब्लम है वो बताते हैं कि इसका ऑडियो कैसे निकलेगा। सबसे पहले जो है ना यहाँ से एक ग्राउंड ले लेते हैं। ठीक है, ये आ गई हमारी ग्राउंड। ये देखें जी, एक कैपेसिटर लगा हुआ है यहाँ पे, इसने हल्की सी साउंड निकाली है। ठीक है दोस्तों, इसका ये वाला एरिया जो है ना, ये वाला एरिया चेक करना है। ठीक है, ज़्यादातर जो साउंड का प्रॉब्लम होता है या तो इसके ये कैपेसिटर में फॉल्ट आता है और या फिर ये छोटी छोटी इसके नीचे ये रेजिस्टेंस लगी हुई है। ठीक है, इनमें मसला आता है ज़्यादातर। ठीक हो गया, तो अभी मैं आपको चेक करवाता हूँ कि इसकी कौन सी रेजिस्टेंस या कौन सा कैपेसिटर इसका शॉर्ट है। ये वाली रेजिस्टेंस आपने चेक करनी है व्यूअर्स, चेक कर लें। यहाँ पे इसका साउंड नहीं निकल रहा है। अब हमने वो वाला इसका रेजिस्टेंस चेक करना है जो शॉर्ट है, जिसकी वजह से हमारी साउंड नहीं आ रही है। यहाँ पे भी नहीं आ रही। मतलब ये देखें व्यूअर्स, ये हमारे पास एक रेजिस्टेंस लगी हुई है, यहाँ पे हमारी साउंड आ गई है। देखें, इसके एक पॉइंट पे आवाज़ आ रही है। ये वाला जो लेफ़्ट साइड वाला पॉइंट है, इस पे हमें इसकी आवाज़ सुनाई दे रही है अभी। और राइट साइड वाला जो पॉइंट है, इससे आवाज़ नहीं निकल रही है। तो इसका मतलब है हमारी ये रेजिस्टेंस शॉर्ट है। ठीक है, इसका मैं आपको नंबर भी आपके साथ शेयर करता हूँ। और व्यूअर्स, आप इसको जो है ना यहाँ से छोटी सी वायर के साथ भी यहाँ से आप इसको सोल्ड करके यहाँ से यहाँ इसके साथ आप कनेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, इससे हमारी साउंड तो आ जाएगी लेकिन आवाज़ थोड़ी सी जो है ना वो कम हो जाएगी। ठीक है, तो अभी जो है ना आप देख सकते हैं कि यहाँ पे हमारी साउंड इसकी वापस आ गई है। ठीक है, तो आपके पास अगर ये रेजिस्टेंस पड़ी हुई है तो आप इसको चेंज कर सकते हैं। अगर नहीं पड़ी तो आप जो है ना यहाँ पे इसको आमने सामने जो है ना इसके पॉइंट सोल्ड कर दें तो इसकी साउंड तो पहला वापस आ जाएगी। ठीक है व्यूअर्स, वीडियो पसंद आए
तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और कमेंट में हमें बताएं आपको जिस चीज़ के बारे में इंफॉर्मेशन चाहिए, जिस रिसीवर के बारे में, तो इंशाल्लाह हमारी कोशिश होगी कि वो आपके साथ शेयर की जाए जो भी फॉल्ट हो रिसीवर का। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।